ये भालू ट्रैक्टर से खेत की जुताई करती है और फिर आलू की खेती करती है। फिर भालू आलू की फसल को पानी देती है। अब फसल बड़ी हो जाती है, लेकिन एक दिन एक बदमाश बंदर आरी लेकर आलू के खेत में घुस आता है। बदर आलू को इधर उधर फेंकने लगता है। ये देखकर भलू को गुस्सा आ जाती है और बंदर से लड़ने लगती है। बदर गाय को फावड़ा से मार देता है। अब भालू पुलिस को कॉल करती है। पुलिस आती है। भालू पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस भालू की बात मान लेते हैं और फिर बदमाश बंदर को गिरफ्तार करके ले जाते हैं। फिर भालू रो रो के कहने लगता है कि मेरे लिए किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।